आपने भी कभी ना कभी ये वाले सिलिकॉन ग्लव्स तो इंटरनेट पर देखे ही होंगे, जो कि मोस्टली डिश वॉशिंग के लिए यूज होते हैं। और हमें भी इनकी नीड थी बिकॉज वी हैव सेलिन वाटर, जो कि स्किन को बहुत ज्यादा खराब कर देता है। तो इसीलिए हमने भी इसे ऑर्डर कर लिया है दराज से। इसका लिंक आपको चैनल पोस्ट और प्रोफाइल हाइलाइट्स में मिल जाएगा, आप भी ऑर्डर कर सकते हैं। बट ऑर्डर करने से पहले आप ये रिव्यू देख लें। आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने ऑर्डर करने से पहले रिव्यू देखने के लिए क्यों कहा। वो इसीलिए कहा बिकॉज एज आई सेड इन द बिगिनिंग दैट ये ग्लव्स मोस्टली डिश वॉशिंग के लिए यूज होते हैं, बट द थिंग इज दे आर नॉट फॉर डिश वॉशिंग। एंड व्हाई आई एम सेइंग दिस बिकॉज एज वी ऑल नो दैट डिश वॉशिंग में हमें स्टील स्क्रबर भी यूज करना होता है। तो जब ये वाले ग्लव्स पहनकर हमने स्टील स्क्रबर यूज किया तो उससे इनके अंदर होल्स हो गए। तो हमारे तो पैसे वेस्ट हो गए, लेकिन आपके पैसे वेस्ट होने से हम बचा रहे हैं। अगर आपको टाइल्स वगैरह क्लीन करने हो या कोई ऐसी सरफेस जहाँ स्टील स्क्रबर वगैरह यूज नहीं करना हो, बस हल्की फुल्की स्क्रबिंग करनी हो, तो आप ट्राई कर सकते हैं। एंड फॉर मोर रियल एंड ऑथेंटिक रिव्यूज गिव मी अ फॉलो एंड सब्सक्राइब।